हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बात करेंगे मैकेनिकल वेंटिलेटर के बारे में। तो यहाँ पे आप देख सकते हो, ये जो हमारे सामने है ये है मैकेनिकल वेंटिलेटर। तो इसको पेशेंट के साथ हम जब अटैच करते हैं, पेशेंट को जब आईसीयू में लिया जाता है पेशेंट को, और वो इंटूबेटेड होता है, तो उस टाइम यहाँ पे हमको मैकेनिकल वेंटिलेटर की ज़रूरत पड़ती है। तो इसके यहाँ पे ये दो ओपनिंग के जो चैम्बर हैं, इसके साथ हम बेंच सर्किट लगा के, वेंटी सर्किट लगा के, फिर पेशेंट को जो है इंडोट्रैकियल ट्यूब के साथ अटैच करते हैं और इससे पेशेंट को हम वेंटिलेट करते हैं। तो इसके साथ हमारे पास हैं दो प्रेशर पाइप, एक है ऑक्सीजन की और दूसरी है एयर की। तो जो ब्लैक वाली है वो है एयर की पाइप और जो वाइट वाली है वो है ऑक्सीजन की पाइप्स। तो यहाँ पे इन दोनों को हमने क्या करना है, अटैच करना है। एक को वाइट के साथ अटैच करना है, जो ऑक्सीजन वाली पाइप है उसको ऑक्सीजन के साथ अटैच करना है, और दूसरी जो है वो है एयर, एयर वाली को हमने ब्लैक वाली के साथ अटैच कर देना है। तो कुछ इस तरीके से हमने इसको फिक्स करना है, थोड़ा ज़ोर लगा के इसको दबाना पड़ता है, तो इस तरीके से ये फिक्स होता है। तो इसके बाद यहाँ पे एक जो येलो कलर का दिख रहा है वो वैक्यूम के लिए होता है, और हमने अभी इलेक्ट्रिसिटी इसको जो है वो कनेक्ट किया है। यहाँ पे ग्रीन लाइट हमको शो होने लगी है, तो अब हम इसका करेंगे स्विच ऑन। तो जब हम स्विच ऑन करते हैं, तो वेंटिलेटर जब ऑन होता है तो स्टैंड बाई हमें कुछ इस तरीके से इसका इंटरफेस दिखाई देता है। तो इसकी मेन स्क्रीन पे जब हम आते हैं, तो इसके हमें मेनली पहले दो मोड्स लग मिलते हैं। एक है इन्वेजिव वेंटिलेशन और दूसरा है नॉन इन्वेजिव वेंटिलेशन। तो यहाँ पे आप देख सकते हो है ये NIV पे हमने जब सिलेक्ट किया तो ये हो गया नॉन इन्वेजिव वेंटिलेशन। तो नॉन इन्वेजिव वेंटिलेशन पे हमें दो टाइप के सब डिवीज़न हमें मिलती है यहाँ पे, NIV प्रेशर कंट्रोल मोड और दूसरा है NIV प्रेशर सपोर्ट मोड। तो ये दो टाइप्स के मोड हमें नॉन इन्वेजिव वेंटिलेशन पे मिलते हैं। तो इसके बाद हम इसको क्लोज़ करते हैं। तो अब हम सिलेक्ट करते हैं इन्वेजिव वेंटिलेशन। तो इन्वेजिव वेंटिलेशन को जब हम सिलेक्ट करते हैं तो यहाँ पे हमें सबसे पहले वॉल्यूम कंट्रोल का मोड मिलता है। तो हम वॉल्यूम कंट्रोल पे जब क्लिक करते हैं तो यहाँ पे सारे मोड्स ओपन हो जाते हैं। यहाँ पे वॉल्यूम कंट्रोल है, प्रेशर कंट्रोल है, PRVC है, CPAP है, और SIMV है, SIMV2 है, SIMV3 है। तो ये टोटल जो है 7 टाइप के मोड्स यहाँ पे आपको दिख रहे हैं। तो ये जो 7 मोड हैं ये आते हैं इन्वेजिव वेंटिलेशन में। इन्वेजिव वेंटिलेशन वो होती है जिसमें पेशेंट को पहले इंटूबेट किया जाता है, इंडोट्रैकियल ट्यूब डाली जाती है, फिर जो है पेशेंट को वेंटिलेटर कनेक्ट किया जाता है, और उसके वेट और एज और हाइट के अकॉर्डिंग जो है हम उसका मोड सेट करके वेंटिलेटर का मोड सेट करते हैं पहले, और फिर उसकी जो है सेटिंग सेट की जाती है। तो यहाँ पे टाइडल वॉल्यूम पे हमने जब क्लिक करते हैं तो यहाँ पे जो एक राइट हैंड साइड में यहाँ पे एक बटन दिख रहा है, मेन जो कंट्रोलिंग बटन है, तो इससे हम इसको टाइडल वॉल्यूम सेट कर सकते हैं। तो टाइडल वॉल्यूम कैसे सेट करना है वो जो है वो मैं आपको दूसरी वीडियो में बताऊंगा कि कितने पे रखना है हमने। तो वैसे जो है टाइडल वॉल्यूम, उसको हमने नॉर्मली वेट इंटू 7 करना होता है, तो उसके अकॉर्डिंग हम टाइडल वॉल्यूम सेट करते हैं। तो यहाँ पे अगर जो सेटिंग करनी है हमने, यहाँ के मेन एक कंट्रोलिंग बटन है, इससे हम करते हैं। नहीं तो नीचे सब डिवीज़न में 3-4 बटन और हैं, उससे भी हम सेटिंग कर सकते हैं। तो यहाँ से वेंटिलेटर की जो सेटिंग है वॉल्यूम कंट्रोल की हम करते हैं, फिर FiO2 की करते हैं, फिर रेस्पिरेटरी रेट की सेटिंग करते हैं। तो जो भी सेटिंग है अपने पेशेंट के अकॉर्डिंग यहाँ से हम कर सकते हैं। तो ये वॉल्यूम कंट्रोल मोड था। तो वॉल्यूम कंट्रोल के बाद हम दूसरा अगर किसी पे जाते हैं मोड पे, तो प्रेशर कंट्रोल पे जाते हैं। तो यहाँ प्रेशर कंट्रोल पे क्लिक किया तो ये सारी सेटिंग हमारे पास आ जाएंगी। तो इसकी सेटिंग हम आराम से चेंज कर सकते हैं, ज़्यादा मुश्किल नहीं है। आपने जैसे PC अबोव पी पे क्लिक किया तो फिर मेन जो कंट्रोलिंग बटन है उससे हम सेट कर सकते हैं। इसके बाद हम PRVC मोड पे जाते हैं अगर, तो यहाँ पे भी आप देख सकते हो इसकी जो सेटिंग है, इस सेटिंग को हम जो है चेंज कर सकते हैं। तो PRVC मोड के बाद हमारे पास CPAP मोड आता है। तो जो CPAP मोड होता है इसको हम पेशेंट की जो है वीनिंग ट्रायल के लिए देते हैं इसको।
पेशेंट जब इंटूबेट होता है तो उसको जब पेशेंट जब स्टेबल हो जाता है, उसको जब एक्सटूबेट करना होता है, तो उसको हम पहले सीपैप मोड पे रखते हैं। उसकी वीनिंग देखते हैं। अगर पेशेंट की जो है इस पे स्टेबल रहता है, पेशेंट इस पे मेंटेन हो रहा है, तो फिर हम जो है उसको एक्सटूबेट करते हैं। तो उसके बाद ये जो SIMV है, ये सारे जो भी मोड्स हैं, ये यहाँ से आप इसकी आराम से सेटिंग कर सकते हो। तो इस वीडियो में मैंने आपको सिर्फ इतना बताया कि वेंटिलेटर को कैसे कनेक्ट करना है, इसके मोड्स कैसे चेंज करने हैं, क्योंकि जो कोविड-19 डिज़ीज़ है इस टाइम पेंडेमिक, इस टाइम जो है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने 30,000 से भी ज़्यादा वेंटिलेटर मंगवाए हैं। तो इस वेंटिलेटर को जो है कैसे ऑपरेट करना है, कैसे चलाना है, उसके लिए जो है सभी स्टाफ को ट्रेंड करना अभी बड़ा मुश्किल है। तो इसलिए कोई ऑनलाइन वीडियो कहीं न कहीं देख रहा होगा, तो प्लीज़ अगर ये वीडियो आप देख रहे हो तो आप लोगों के साथ शेयर करना। हमारे चैनल पे और भी ऐसी सारी बहुत सारी वीडियो हैं जो कि हॉस्पिटल की ICU के प्रोसीजर के ऊपर हैं। तो आप इजीली जो है दूसरों की मदद कर सकते हो, उनको शेयर करके उनको बताओ, ताकि इस टाइम जो है पेशेंट की हेल्प में सभी पूरी दुनिया लगी हुई है। तो पूरी की पूरी कोशिश करनी है कि दूसरे तक पहुंचानी है बात हमने, और इस तरीके से हमने जो है आपको बता दिया। तो ये वाली वीडियो आज यहाँ पे ही ख़त्म करते हैं। तो नेक्स्ट वीडियो के लिए वेट कीजिए। थैंक यू। धन्यवाद।